हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक टू मिनी ब्लॉग। स्वागत है नया मिनी ब्लॉग में। सुबह उठकर जैसे ये देखे तो मौसम बहुत ही खराब थी, इसीलिए अनार का दाना खाए, सेहत के लिए अच्छा होता है। फिर काला वाला चाय पिए, चाय पीने के बाद जा रहे हैं अब बाल कटाने के लिए। बाल बहुत बड़ा बड़ा हो गया है, इसीलिए से फाइनली सैलून पर पहुंच गए। वहाँ पर भीड़ नहीं था, इसीलिए फटाफट कटा लिए हैं बाल। ये चेक करो कैसा लग रहा है, कमेंट में बता देना। आप जा रहे हैं घर बाल कटा के। फाइनली घर पहुँच गए हैं। घर पहुँचने के बाद आई होप वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब कमेंट कर देना।